नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो उन लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाली है जिनके बच्चे अभी बहुत छोटे छोटे हैं और उन्हें खांसी बुखार जुखाम की समस्या बहुत ज़्यादा होने लगती है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको ये सिरप लेना है फ्लूकोल डीएस। फ्लूकोल डीएस सिरप में पैरासीटामोल, फिनाइल्फ्रीन, क्लोरोफ्लानिन मेल्टेट एंड सोडियम सिट्रेट सस्पेंसन है। मैं आपको इन सभी सॉल्टों को डीपली समझाऊंगा। इन सॉल्टों में क्या क्या फ़ायदे होते हैं, ये बच्चों को देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, ये सभी मैं वीडियो में इसमें जानकारी आपको देने वाला हूँ। तो दोस्तों मैंने फ्लूकोल डीएस का ही नाम क्यों लिया, दोस्तों फ्लूकोल डीएस की जगह आप कोई और सा भी ले सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है आपको फ्लूकोल डीएस ही लेना है। आप विकोरिल ले सकते हैं। अगर आपको कोई और सिरप लेना हो या आपके कोई घर में पड़ा हो तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा कि सर ये वाला मेरे पे सिरप पड़ा है, क्या मैं ये ले सकता हूँ, तो मैं आपको कमेंट में ज़रूर आपको आंसर दूंगा। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसमें कितनी कितनी एमजी है। दोस्तों इसमें पैरासीटामोल 250 एमजी होता है और सोडियम सिट्रेट 60 एमजी होता है, फिनाइल्फ्रीन हाइड्रोक्लोराइड 5 एमजी होता है और क्लोरोफ्लानिन मेल्टेट 2 एमजी होता है। दोस्तों ये कॉम्बिनेशन में इसलिए दिया जाता है यदि बच्चे को पैरासीटामोल, फ्लैनफ्लेमिन, क्लोरोफ्लानिन मेल्टेट एंड सोडियम सिट्रेट, ये चारों सॉल्ट कॉम्बिनेशन में इसलिए दिए जाते हैं। पैरासीटामोल का तो आपको पता ही होगा बुखार के लिए, सोडियम सिट्रेट इन्फेक्शन के लिए, और ये बाकी जो दो बचे हैं खांसी के लिए। तो दोस्तों मैंने इसीलिए आपको बताया क्योंकि अगर ये सॉल्ट चारों एक साथ हैं तो क्या होगा, बच्चे का अगर थोड़ा बहुत बुखार होता है या सर्दी लग के बुखार आता है, जुकाम है, खांसी बार बार कर रहा है, तो आप इसे बेझिझक होकर पिला सकते हैं। इससे कोई साइड इफ़ेक्ट होने वाले नहीं हैं। बस आप जब भी इसे लें तो एक बार डॉक्टर की सलाह इसलिए लेनी पड़ती है क्योंकि वो आपके बच्चे का एज कैलकुलेट, वेट कैलकुलेट करके ही डोज़ आपकी पर्याप्त मात्रा में आपको बताते हैं, क्योंकि ओवरडोज कोई भी चीज़ हो वो आपको नुकसानदेह हो सकती है। इसीलिए आप कभी भी दवाई को लें तो एक बार डॉक्टर की सलाह इसलिए लेनी पड़ती है क्योंकि वो आपको डोज़ बता देंगे। यदि आपको मेरे से डोज पहुँचनी हो तो आप मुझे कमेंट करिएगा। ओके, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, मेरी वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।